नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भाई महेश रसाल और आप देख रहे हैं बाइक मैकेनिक महेश। दोस्तों, आज का टॉपिक है गियर बॉक्स। और दोस्तों, आज मैं आपको गियर बॉक्स के साथ मैं बात कैसे करता हूँ वो आज आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, गियर बॉक्स की जो असली जड़ नस डॉक्टर के पास जाने के बाद वो नस दबा के चेक करता है बीमारी क्या है। तो दोस्तों, आज मैं आपको गियर बॉक्स के नस नस से वाकिफ कराऊंगा। तो दोस्तों, आज गियर बॉक्स के साथ अपन बात करेंगे और मैं आज सिखाऊंगा आपको गियर बॉक्स कैसा समझना है, उससे साथ बात कैसी करनी है। दोस्तों, गियर बॉक्स में हर एक चीज़, ये गियर भी, ये जो गियर है ये भी कहेगा, और ये शाफ्ट है ये भी कहेगा, और ये वाइसर भी आपके साथ बोलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो एंड तक देखना। ऐसा वीडियो आपने कभी न देखा है न कभी सुना है। दोस्तों, मेरे 25 साल का पूरा एक्सपीरियंस आपको देने वाला हूँ ये वीडियो में। तो दोस्तों, टाइम नहीं लगाते, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे टोटल 8 गियर है। 4 गियर आउटपुट शाफ्ट के और 4 गियर इनपुट शाफ्ट के, टोटल मिला के 8 गियर होते हैं दोस्तों। तो आपको मैंने बोला था मैं गियर बॉक्स के साथ बात कैसे करता हूँ। दोस्तों, ये ये आपका गियर ये आपका गियर ड्रम है, ये गियर नाल है, दोनों सेम ही आते हैं। ये गियर नाल की पिन है, दोनों सेम है। ये लॉक है, दोनों सेम ही है। तो इसको अपन थोड़ा साइड में रखते हैं दोस्तों। अभी अपन गियर बॉक्स के साथ बात करने वाले हैं। और मैं बात कैसे करता हूँ दोस्तों, आज आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, टोटल मिला के 8 गियर है, इसके 4 गियर है। तो ये शाफ्ट इनपुट शाफ्ट है दोस्तों। जो इंजन के अंदर, पूरा इंजन के अंदर जो शाफ्ट होता है और जिसमें क्लच की असेंबली बैठती है, उसे इनपुट शाफ्ट कहना है। सबसे पहली बात दोस्तों, तो दोस्तों इससे ये इसके साथ अपन बात करेंगे। ये टोटल 8 गियर है, अपने को मालूम नहीं है। अगर आप पहली बार जोड़ रहे तो मैं आपको ये नस नस से वाकिफ करने के लिए, आपको तो मालूम है कौन सा गियर किधर है, लेकिन जो नस है उससे मैं वाकिफ करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये जो शाफ्ट है, तो इससे बात करेंगे अपन दोस्तों। इस इसके साथ कैसे बात करेंगे दोस्तों, ये लगाने के बाद यहाँ पे परफेक्ट मैच हो रहा है तो ये गियर बोलेगा ये मेरा भाई, ये गियर मेरा ही है। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे प्ले आ रहा है तो ये कहेगा ये मेरा गियर नहीं है। दोस्तों, यहाँ पे प्ले आ रहा है तो यानी कि ये गियर इसका नहीं है, तो ये कहेगा मेरा ये गियर नहीं है। दोस्तों, यहाँ पे भी प्ले आ रहा है तो इसका ये गियर नहीं है, ये कहेगा, बोलेगा आपके साथ। दोस्तों, यहाँ पे परफेक्ट मैच हो रहा है तो ये गियर इसी का ही है। यहाँ पे परफेक्ट मैच हो रहा है तो इसी का गियर है, यानी कि 1 2 3 और ये 4, ये टोटल इसके गियर हो गए। तो ये मैच नहीं हो रहा है तो इसको अपन फिलहाल साइड में रखेंगे। दोस्तों, इसने गियर का कहा कि मैं ये गियर मेरे है। दोस्तों, इसी प्रकार ये वॉशर के साथ भी अपन बात करेंगे। दोस्तों, वॉशर मैच हो रहा है तो ये वॉशर इसी का ही है, ये ध्यान में रखो। उसके बाद दोस्तों, ये वॉशर मैच हो रहा है, इसी का ही है। ये वॉशर मैच हो रहा है, लेकिन प्ले अपन बाद में चेक करेंगे ये किधर का है, मैं आपको दिखाऊंगा। ये वॉशर इसी का नहीं है तो इसको साइड में रखेंगे, ये बीच में रखेंगे। ये इसका मैच नहीं हो रहा है तो ये साइड में रखेंगे। ये इसका नहीं है, ये बोलेगा मेरा नहीं है क्योंकि मैच नहीं हो रहा है, तो ये साइड में रखेंगे। ये लॉक दोस्तों, ये लॉक किधर बैठ रहा नहीं, बड़ा लॉक है तो ये कहेगा ये मेरा नहीं है, ये भी कहेगा मेरा नहीं है। उसके बाद दोस्तों, ये है अपना आउटपुट शाफ्ट।
इसे आउटपुट शाफ्ट क्यों कहना है वो दोस्तों, पहले बात, जो इंजन के बाहर आने वाला शाफ्ट है उसे आउटपुट शाफ्ट कहना है, जिस पे चेन बैठती है, चेन का जिस जिसमें चेन का स्पॉकेट बैठता है उसे आउटपुट शाफ्ट कहना है दोस्तों। पहले ये बात, बाहर आने वाला, इंजन से बाहर निकलने वाला और चेन स्पॉकेट को ड्राइव देने वाला शाफ्ट जो भी होता है उसे आउटपुट शाफ्ट कहते हैं। तो दोस्तों ये आउटपुट शाफ्ट के बारे में ये भी कहेगा दोस्तों, ये परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों, और इस परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों, ये परफेक्ट मैच है, ये कहेगा मेरा ये वॉशर है। ये बुश दोस्तों, यहाँ पे बुश मैच हो रहा है, ये बुश इसी शाफ्ट का ये कहेगा लॉक परफेक्ट है, तो ये बोलेगा ये मेरा शाफ्ट का ये सिम्स वॉशर है दोस्तों, परफेक्ट मैच हो रहे, तो ये शाफ्ट बोलेगा ये मेरा ही है वॉशर है दोस्तों। इसी प्रकार हर वॉशर के साथ, अगर समझो अपन ने वॉशर के साथ बात करना है तो दोस्तों ये वॉशर को लगाया, तो इसको वॉशर को बोला ये तेरा ही है, तो ये वॉशर कहेगा मैं मैच हो रहा हूँ, ये मेरा ही, ये शाफ्ट क्या वॉशर है। तो दोस्तों ये भी वॉशर कहेगा मैं परफेक्ट मैच हो रहा हूँ, तो ये मेरा ही शाफ्ट है और मैं इधर ही बैठने वाला हूँ दोस्तों। लॉक भी कहेगा मैं परफेक्ट मैच हो रहा हूँ, मैं इसी शाफ्ट का हूँ। उसके बाद दोस्तों ये शाफ्ट और गियर परफेक्ट मैच हो रहे, तो ये गियर बोलेगा मैं इसी शाफ्ट का हूँ, परफेक्ट मैच हो रहा है, ये भी बोलेगा ये मेरा ही शाफ्ट है। उसके बाद दोस्तों ये परफेक्ट मैच हो रहा है, तो ये भी गियर इसी का ये कहेगा, बचा ये गियर, ये बुश में अटैच है, तो ये भी कहेगा मैं इसी शाफ्ट का हूँ। तो दोस्तों अभी आते ये शाफ्ट के गियर कहाँ पे और कैसे फिटिंग होते हैं। तो दोस्तों कौन सा ही इंजन होने दो, आप इंजन कब खोलते हैं, 1 साल 2 साल 6 महीना जो भी है, अब कभी भी इंजन खोलो, लेकिन चलने के बाद ही, बोलने का मतलब है चलने के बाद ही। दोस्तों मैंने यहाँ पे मार्क करवाया दोस्तों, इतना आसान है इंजन जोड़ना और इंजन के साथ बात करना दोस्तों। अगर अपन इसके साथ बात करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे इंजन चलने के बाद दोस्तों हर एक चीज़ इसके ऊपर चलती है, तो वहाँ पे स्क्रैचेस आते हैं, यहाँ पे स्क्रैचेस आए, मार्क आए, चलने के बाद वो घस गया है, यानी कि इसकी यहाँ पे चिकनाट हो गई ली, चलने के बाद चिकनाट हो गई ली, यहाँ पे उसने मार्क छोड़ा है, तो वो मार्किंग कौन से गियर का है ये आपको परफेक्ट बता देगा। तो आपने बारकाई से देखा, यानी कि आप एकदम दिमाग लगा के सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा ये गियर इधर का है, ये वॉशर इधर का है दोस्तों। मैं अभी मार्किंग किया हूँ, क्योंकि हर एक कुछ मार्क करवाना है तो टाइम ज़्यादा लगेगा, इसीलिए मैंने पहले ही मार्क करवाया। देखो दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है मार्किंग, तो मैं आपके लिए थोड़ा सा मार्क करवाता हूँ। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे ब्लैक मार्क है और यहाँ पे चिकनाहट का माप है, यहाँ पे पूरा चलने का ये मार्किंग है, जब गियर चलता है तो चलने का मार्किंग है। यहाँ पे गियर चला नहीं करके यहाँ पे ब्लैक स्पॉट आ गया है दोस्तों। इसी प्रकार यहाँ पे भी स्पॉट, यहाँ पे भी मार्किंग है, ये देखिए यहाँ पे। तो दोस्तों इसी प्रकार इधर भी मार्किंग है, इधर भी मार्किंग है। उसी तरह मैंने दोस्तों अगर ये शाफ्ट की मार्किंग करवाए, ये शाफ्ट है, ये शाफ्ट यहाँ पे घसा है, यहाँ पे मार्किंग किया है, यहाँ पे घसा है, यहाँ पे चला है तो मार्किंग, तो वैसे मैंने मार्किंग करवाई, यहाँ पे चला है तो यहाँ पे मार्किंग की है दोस्तों। इधर किधर चला नहीं तो मार्किंग किए नहीं, खाली यहाँ पे चलता है गियर तो यहाँ पे मार्किंग करवाई है दोस्तों। इसी प्रकार मैंने सब इसको मार्किंग करवाए। तो अभी इनपुट शाफ्ट के बारे में दोस्तों, ये हो गया आपका इनपुट शाफ्ट दोस्तों।
तो ये शाफ्ट, ये गियर लगेगा नहीं, यहाँ पे मैच होने वाला गियर चाहिए। तो ये अभी ये कहेगा ये मैं इधर की फिटिंग नहीं हूँ। तो इसी प्रकार दोस्तों अपन ये शाफ्ट लगाएंगे। ये शाफ्ट लगाने के ये गियर लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे मार्क का आया हुआ है। तो ये मार्क दिखाता हूँ मैं आपको। ये बाहर की तरफ मार्क आया हुआ है, यानी कि ये मैच नहीं हो रहा है। तो ये दोस्तों इसी का नहीं है, ये कभी भी ध्यान में रखो। उसके बाद दोस्तों इसकी बात करेंगे दोस्तों। इसकी मार्किंग यहाँ पे है दोस्तों, इधर से लेके इधर तक मार्किंग आपको दिखाई दे रही है। और देखो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक मार्किंग है, ये देखो मैंने मार्क करवाया लेकिन आपको वापस दिखा रहा हूँ, ये मार्किंग है दोस्तों। तो दोस्तों ये ऐसा तो बैठेगा नहीं क्योंकि इसको गियर नहीं है, तो ये इसी तरह बैठेगा। परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों, इसकी मार्किंग भी पूरी निकल जा रही है, ये देखो यहाँ पे। तो परफेक्ट मैच हो रहा है, ये देखो आपको दिखाई देता रहेगा, ये देखो पूरा मार्किंग मैच कर रहा है। तो दोस्तों ये वॉशर, ये गियर इसी का ही है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यह मार्किंग है, यह मार्किंग है, मार्किंग यानी कि ये वाइट मैंने पेंट लगा दिया है, मार्किंग आया है। तो मार्किंग अभी निकलना चाहिए, मार्किंग निकलना चाहिए यानी कि वो, ये देखो दोस्तों अपन ने ये सिम्स वॉशर लगा दिया, ये देखो लगाने के बाद परफेक्ट, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मार्किंग है, ये वॉशर मैंने लगा दिया तो मार्किंग परफेक्ट मिट रहा है, यानी कि यहाँ पे परफेक्ट मैच हो रहा है। तो समझो दोस्तों ये वॉशर इसी का ही है, ये ध्यान में आ गया अपने को। तो फटाफट यहाँ पे लॉक का स्लॉट है, तो पहले लॉक लगाते हैं अपन। तो दोस्तों अपन ने लॉक लगा दिया है, ये परफेक्ट मैच हो रहा है, हल्का प्ले है। ये देख दोस्तों ये फिक्स गियर है, इधर लॉक है तो ये फिक्स गियर है लेकिन घूमता है, फिक्स गियर है लेकिन घूम रहा है। तो इसमें प्ले हल्का होना चाहिए, तो प्ले आ रहा है तो ये परफेक्ट है, ज़्यादा भी प्ले नहीं है, ये परफेक्ट प्ले है। अपनी फिटिंग परफेक्ट हुई है दोस्तों। आते बचे इतने दो गियर दोस्तों, ये लगाने के बाद ये गियर लगाएंगे अपन, मैच हो रहा है क्या दोस्तों देखेंगे, बहुत आसान है दोस्तों। यहाँ पे आपका मार्किंग दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक मार्किंग दिख रहा है आपको। तो इसी तरह मैंने दो जगह मार्किंग किया है। और ये मार्किंग किस चीज़ का है, इसके अंदर ये जो बैठने वाला गियर है, मैच होने वाला गियर, तो इसको वो लगता है, लगने के बाद यहाँ पे मार्किंग आती है। तो दोस्तों ये देखो यहाँ पे मैच नहीं हो रहा है, ये जो वाइट पेंट है अपना बाहर आया है, यानी कि ये इसी का नहीं है, ये चिक चिक के कहेगा ये मैं इसका नहीं हूँ। उसके बाद दोस्तों आते ही इधर ये और ये चीज़ मैच होने वाली नहीं है। तो दोस्तों दोस्तों आप अपने देखेंगे ये शाफ्ट परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों। आपको ये देखो ये वाइट वाला मार्किंग है दोस्तों, परफेक्ट मैच हो रहा है, ये देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे परफेक्ट मैच हो रहा है, ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है। तो दोस्तों ये 100% इधर का ही आएगा दोस्तों। हर एक चीज़ अगर बात करेंगे तो उसके साथ वो बोलेगा ये मैं इधर का ही हूँ दोस्तों। ये ये फिक्स गियर है तो इसको वॉशर की ज़रूरत है, और लॉक लॉक है तो वॉशर की ज़रूरत है। अगर ये घूमेगा, घूमने वाला गियर है तो दोस्तों अगर वॉशर नहीं लगाया तो ये बाहर आने वाला है दोस्तों। इसी प्रकार ये मूवेबल गियर बोलते हैं, यानी कि ये आगे पीछे होता है, दाएं बाएं घूमता है, जो भी ऊपर नीचे होता है, जो भी समझना है आपको समझ लो। तो दोस्तों ये ऊपर नीचे होता है, गियर शिफ्टिंग इसी इसमें होते, क्योंकि गियर नाल ऐसा बैठ इसी प्रकार बैठता है और गियर नाल ऐसा ऑपरेट होता है। ये देखो यहाँ पे लॉक हो गया और ये फ्री हो गया, ये इसके बाद गियर होने के बाद ये लॉक हो जाएगा तो ये गियर गिरेगा दोस्तों। ये अभी उसको बोलता हूँ आपको, ये मूवेबल गियर है। तो दोस्तों ये यहाँ तक आएगा, ये सरक ये घूम रहा है तो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक ये
ऑपरेट हो रहा है। तो दोस्तों इधर वॉशर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वॉशर अपन ने लगा दिया तो इधर वॉशर का मार्किंग नहीं है। ये देखो यहाँ पे भी मार्किंग नहीं है और यहाँ पे भी मार्किंग नहीं है। तो दोस्तों इधर कोई कौन सी चीज़ बैठने वाली नहीं है, तो सीधा सीधा खाली लॉक बैठने वाला है। बचे अपने पास लॉक और वॉशर और एक गियर। तो दोस्तों फटाफट लॉक लगाता हूँ। तो दोस्तों लॉक बिठा दिया अपन ने, यहाँ पे लॉक मैच हो रहा है। तो दोस्तों उसके बाद एक मार्किंग आ रहा है, यहाँ पे मार्किंग आ रहा है। यहाँ पे मैंने वाइट पेंट मार्क करवा है, आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मार्किंग मार्किंग आ रही। तो दोस्तों मार्किंग किस चीज़ का है, तो वॉशर लगाने के बाद अपन देखेंगे दोस्तों। ये परफेक्ट मैच हो रहा है। तो वॉशर दोस्तों इसी का ही है, वॉशर ने बोल दिया। अगर समझो नहीं है, वॉशर समझ में आ रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे मैच होने के बाद देखो, ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है ये। तो ये वॉशर इसी इधर का ही है। इतना तो अपने को समझ में आ गया दोस्तों। ये लगा दिया, ये देखो ये लगाने के बाद दोस्तों आपको दिखाता हूँ। ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है। तो ये गियर और ये शाफ्ट इसी का ही है दोस्तों। आपको जो मालूम ही नहीं है कैसा जोड़ना है, तो मैंने बोला वैसा जोड़ो। सब कंपनी मार्क देती है, कंपनी के हिसाब से सब कुछ बनाती है कंपनी। तो परफेक्ट उसी हिसाब से चलो, मैं भी उसी हिसाब से चलता हूँ दोस्तों। मैं तो आपको बोलता हूँ, मैंने ज़िंदगी में कौन सा इंजन खोला भी नहीं है, तभी मैं उस गाड़ी का ये हिसाब से, ये अभी आपको दिखाने के लिए मैं मार्क का यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों। इसी प्रकार मैं कौन सा ही गियर बॉक्स जोड़ता हूँ, खाली दिमाग लगाना है आपको। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे मार्किंग है, ये देखो मैंने मार्क करवाया है। ये देखो ये काला काला डॉट है, यानी कि इधर कुछ भी नहीं है, ये खाली वैसा ही है। ये देखो ये गियर चलने के निशान है, यहाँ पे मार्क आ गया है। ये देखो यहाँ पे भी मार्क है दोस्तों, यहाँ पे भी मार्क है। ये देखो, ये देखो ये मार्किंग है, ये मार्किंग है, ये मार्किंग है। ये काला मार्किंग यानी कि यहाँ पे खाली ऑयल लगा है, यहाँ पे कुछ चला नहीं है। तो ये काला काला ये डॉट आता है, काला वाला। ये देखो काला वाला डॉट है, खाली समझना है। देखो दोस्तों अपन ये चालू करेंगे ये शाफ्ट के बारे में दोस्तों। इसे आउटपुट शाफ्ट कहना है, जो इंजन के बाहर आता है और जिसमें चेंज पॉकेट बैठता है, आउटपुट शाफ्ट है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आउटपुट शाफ्ट का जो बड़ा वाला गियर आता है उसे फर्स्ट गियर कहना है। उसके बाद जो छोटा आएगा उसे सेकंड गियर कहना है। उसके बाद थर्ड गियर और एक फोर्थ गियर। क्योंकि दोस्तों बड़ा वाला जो शाफ्ट आता है वो बड़ा है, चलने की वजह से ये कम घूमेगा, ये कम घूमेगा, तो उसके लिए गाड़ी में ताकत ज़्यादा मिलेगी, पिकअप कम देगा। उसी प्रकार ये भी वैसा ही है, थोड़ा सा इससे ये कम है, तो ये थोड़ा सा पिकअप ज़्यादा लेगा, ताकत ज़्यादा लेगा। उसी प्रकार इधर आते हैं तो दोस्तों इसमें गाड़ी ज़्यादा भागेगा, ताकत कम मिलेगी। उसी प्रकार ये फोर्थ गियर है, आपकी गाड़ी ज़्यादा भागेगी और पिकअप ताकत कम मिलेगा। फोर्थ गियर में ताकत नहीं है। आप जब भी गाड़ी एक जगह पे, चौथे गियर में अगर आप फोर्थ गियर में गाड़ी आगे ले रहे तो हो जाएगा नहीं। उसके लिए ताकत का लगाना है, तो फर्स्ट गियर अपन शिफ्ट करते। तो दोस्तों आते इसके ऊपर दोस्तों, ये शाफ्ट है। ये अभी देखो दोस्तों, यहाँ पे बुश मैच किधर किधर हो रहा है दोस्तों। यहाँ पे बुश नहीं मैच हो रहा है, क्योंकि ये बाहर तक है। इधर भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे भी नहीं हो रहा है, क्योंकि बुश एक जगह पे होता है। ये कभी भी ध्यान में रखो दोस्तों। ये बुश, ये देखो यहाँ पे वाइट छोड़ने के बाद यहाँ तक मैच परफेक्ट हो रहा है, तो ये बुश इधर का है। इतना अपने को समझ में आ गया दोस्तों, ये परफेक्ट हो गया दोस्तों। ये मार्किंग,
ये देखो अभी वो ये वॉशर है और लॉक है, समझो लॉक है, ये फिक्स गियर है और लॉक है दोस्तों, इधर वॉशर होना जरूरी है। तो दोस्तों इसमें 3 वॉशर है, ये बड़ा वाला वॉशर है दोस्तों, ये वॉशर भी कहेगा मैं किधर का हूँ। ये देखो दोस्तों, बुश लगाने के बाद मार्किंग बुश का परफेक्ट है, यानी कि ये वॉशर इसी का है। तो दोस्तों ये वॉशर इतना कहेगा शाप में मैं ऐसा बैठता नहीं हूँ, ये ऐसा बैठता नहीं हूँ, मुझे ऐसा ही पहले बिठाया था, तो आप वैसा ही बिठाओ। ये देखो दोस्तों, हर एक चीज़ चलने के बाद मार्किंग छोड़ती है, खाली मार्किंग पकड़ना है दोस्तों। ये देखो मार्किंग मैंने यहाँ पे फिक्स करवाई, उसके बाद दोस्तों ये वॉशर लगा दूंगा। ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों, इसी प्रकार चलना है अपने को, बस कुछ नहीं, बहुत आसान है। ये तो वॉशर इसी का हो गया, तो इतना समझ में आ गया, तो अपन लॉक लगा देते फटाफट। दोस्तों लॉक लग गया है दोस्तों, परफेक्ट लॉक लग गया है। तो दोस्तों इसके बाद अपन ये लगा देंगे दोस्तों, ये बुश और ये वॉशर किधर का है वो अपन चेक करेंगे, आपको बताया था मैंने। दोस्तों यहाँ पे कितना डॉट आ रहा है, दोस्तों यहाँ पे कितना डॉट आ रहा है, 1 2 3, 3 मार्किंग आ गई, एक इसकी 2 और इधर का 3, 1 2, मैं ऐसा दिखाता हूँ, 1 2 3 दोस्तों। ये वॉशर में 3 जगह पे कहाँ पे मार्किंग है दोस्तों, यहाँ पे आया मार्क, 1, ये वाला 2 और ये वाला 3। तो दोस्तों ये वॉशर यहाँ का ही है, इतना परफेक्ट है। और ये बड़ा वाला मार्किंग है, ये बेरिंग का मार्किंग है। तो दोस्तों ये वॉशर भी कहेगा मैं यहाँ का हूँ दोस्तों, खाली आपको देखना है, समझना है, परफेक्ट। तो दोस्तों यहाँ तक अपनी क्लियर हो गया दोस्तों। ये यहाँ पे गियर चलता है, ये देखो यहाँ पे, तो ये देखो यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक मार्किंग है दोस्तों, परफेक्ट। ये चलने के बाद वहाँ पे मार्किंग आती है, घसता है, एक मेरे को लगने के बाद वहाँ पे मार्किंग बन जाती है दोस्तों। ये ऐसा लगाने के बाद अपन देखेंगे ये मैच नहीं हो रहा है ना, इधर जम रहा है, तो दोस्तों ये ऐसा लगाएंगे अपन दोस्तों। ये देखो दोस्तों दिखाता हूँ, ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों। या ऐसा किसने दिखाई नहीं रहेगा आपको, ना कभी आपने ऐसा वीडियो देखा है, ना आपको किसने बोला है, इतना परफेक्ट सिखा रहा हूँ दोस्तों। ये मूवेबल गियर है, तो इसको वॉशर नहीं लगाया। अगर समझो दोस्तों वॉशर का मार्किंग है क्या, यहाँ पे है क्या, नहीं है, यहाँ पे नहीं है, खाली दोस्तों चलने का मार्किंग है। तो दोस्तों ये इसी का ये, और मूवेबल जो गियर आता है, जो ऊपर नीचे होता है, दाएं बाएं सरकता है, तो गियर को वॉशर की जरूरत नहीं है, खाली इतना ध्यान में रखो। बचा एक ही लॉक, तो दोस्तों अपन ने लॉक लगाता हूँ दोस्तों, अपना लॉक लग गया है यहाँ पे दोस्तों। लॉक भी मार्किंग देखो, लॉक का मार्किंग परफेक्ट मैच हो रहा है, हर एक चीज हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पे एक मार्क आ रहा है, ये देखो मैं दिखाता हूँ, उसके बाद ही आपको समझ में आ जाएगा आपको। हाँ ये देखो दोस्तों, यहाँ पे मार्क दिख रहा है, ये देखो मैं मार्क करवाता हूँ, मार्क करवा दिया मैंने, हर तरफ मार्क करवा दिया है। तो दोस्तों ये मार्किंग किसका है अपन चेक करेंगे, यहाँ पे एक वॉशर लगा देंगे, मार्किंग परफेक्ट हो रहा है दोस्तों। ये देखो परफेक्ट, कुछ बचा नहीं, परफेक्ट है। अभी देखो यहाँ पे परफेक्ट है। तो दोस्तों ये इसी का वो ये, उसके बाद दोस्तों ये लगाएंगे, ये देखो परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों। ऐसे ही सीखना है आपको, ये ऐसे ही सीखना है दोस्तों। ये मुझे किसने सिखाया नहीं, मैं खुद सीखा हूँ, क्योंकि दोस्तों मैंने ऑटोमोबाइल का कोर्स किया था, तो इसकी वजह से थोड़ा ये देखो
परफेक्ट मैच हो रहा है। तो वॉशर दोस्तों इसी का ही है, परफेक्ट मैच हो रहा है, ये देखो। और यहाँ पे मार्किंग भी है। अभी इधर मार्किंग मैंने क्यों नहीं करवाई, क्योंकि दोस्तों आपको समझने के लिए, ये देखो दोस्तों, यहाँ पे मार्किंग है, यहाँ पे मार्किंग, हाँ ये वही। तो दोस्तों ये वॉशर लगाने के बाद मार्किंग निकल जा रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार ये यहाँ का हो गया दोस्तों। इसके बाद बचा है एक ही वॉशर दोस्तों। इसको 3 स्टेप है, 1 2 3, इसके भी 3 स्टेप आने। यहाँ पे दोस्तों दो दो स्टेप है, ये देखो, ये परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों। ये जो वॉशर है, ये बचा एक ही वॉशर दोस्तों। दोस्तों इधर दो तरफ मार्किंग है, यहाँ पे और यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, यहाँ से यहाँ तक मार्किंग है और ये वाला मार्किंग है। इसी प्रकार दोस्तों 2 मार्किंग है अपनी। तो दोस्तों ये परफेक्ट मैच हो रहा है, तो इसी का वॉशर है दोस्तों। वॉशर भी समझ में आए, गियर भी समझ में आए दोस्तों। मैं आपको बताता हूँ, ये बाहर की तरफ निकलने वाला वो गियर है दोस्तों। ये छोटा वाला गियर है, ये घूमेगा तो ये ज़्यादा बार घूमेगा, तो ये कम बार घूमेगा। क्योंकि ये बड़ा गियर है, ये 10 बार घूमेगा, तो ये एक ही बार 2 बार जो भी है घूमेगा, तो कम ही घूमेगा। तो इससे आपको इंजन में ताकत आएगी, लेकिन गाड़ी आपका भागेगा नहीं। उसी प्रकार दोस्तों ये ऐसा ही तो दोस्तों ऐसा आपने आपके लाइफ में तो पहली बार देख रहेगा कि भाई ये इतना समझदारी से बता रहे। दोस्तों ऐसे कोई सिखाता नहीं दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ, सिखा रहा हूँ दोस्तों। इसका फ़ायदा करो, पूरे लाइफ तक आपको समझ में आएगा। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे मार्किंग है, यहाँ पे चलने की मार्किंग है, यहाँ पे चलने की मार्किंग है, परफेक्ट। और यहाँ पे भी चलने की मार्किंग है, यहाँ से यहाँ तक मार्किंग है, यहाँ से यहाँ तक मार्किंग है, हर एक मार्किंग आती है दोस्तों। दोस्तों ये नाल है, ये कैसे फिटिंग करना है दोस्तों। ये होगा एक गियर ड्रम, ये तो आपको समझ में आएगा, ये मार्किंग आप परफेक्ट देखा है आपने। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये नाल है आपका, ये नाल देखो, यहाँ से आपको समझ में दिखाई रहेगा दोस्तों। यहाँ पे छोटा वाला मार्किंग है, यहाँ पे बड़ा वाला मार्किंग है। ये देखिए मैं इधर से दिखाता हूँ, यहाँ पे छोटा है, यहाँ पे मार्किंग छोटा है, यहाँ पे बड़ा वाला मार्किंग है दोस्तों। इसी प्रकार से छोटा वाला और यहाँ पे बड़ा वाला दोस्तों। छोटा वाला मार्किंग देखेंगे अपन, छोटा वाला मार्किंग किधर है अपना, यहाँ पे। और इसका छोटा वाला मार्किंग कहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों। कुछ नहीं करना है, ये छोटा वाला मार्किंग है, ये देखो छोटा वाला मार्किंग, ये छोटा वाला मार्किंग। अपने को मालूम नहीं कैसा ये बिटाना है दोस्तों। ऐसा ना आपने कभी देखा है वीडियो, ना कभी सुना है दोस्तों। इतना परफेक्ट मैं दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे छोटा वाला है, यहाँ पे बड़ा वाला है, यहाँ पे अंदर वाले बड़ा है, यहाँ पे छोटा है। तो ये छोटा वाला मैच हो रहा है, देखो छोटा वाला छोटा वाला दोस्तों। अगर परफेक्ट मैच हो रहा है, यहाँ पे आपका लॉक है दोस्तों, ये देखो, ये वॉश, ये कैसा बैठेगा। यहाँ पे मार्किंग नहीं है, पूरा घसा हुआ है, प्लेन है, यहाँ पे मार्किंग है दोस्तों। ये मार्किंग यहाँ पे मैच हो रहा है। तो दोस्तों अपन ये लॉक ये पे ये लगा देंगे, बैठ गए दोस्तों। ये लॉक दोस्तों ऐसा लगाना है आपको, परफेक्ट मैच हो रहा है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखो, अपने मार्किंग की, छोटी वाली मार्किंग, बड़ी वाली मार्किंग। छोटी वाली मार्किंग कहाँ पे, यहाँ पे। छोटी वाली मार्किंग कहाँ पे, यहाँ पे। बड़ी वाली मार्किंग कहाँ पे, यहाँ पे। छोटी वाली मार्किंग यहाँ पे, छोटी वाली मार्किंग यहाँ पे। चलो छोटा छोटा बिठा दो, मैच हो गया दोस्तों, परफेक्ट। ये पिन ऐसी जाने वाली मार्किंग अंदर की तरफ, सब दोस्तों चलती है कंपनी
परफेक्ट बनाती है, कंपनी के हिसाब से चलो, आपको सब समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों, गियर ड्रम का अगर किसने ऐसा वीडियो, किसके मालिक ने ऐसा बताए जो आप सीख रहे, आप सीख के बाहर आए, लेकिन आप 10 साल से 20 साल से काम कर रहे, अगर आपके मालिक ने ऐसा बताया रहेगा तो दोस्तों मुझे कमेंट करके बोलो। और ये मैंने जो दिखाया आपको, ये आपके लाइफ में बहुत आपको आगे तक लेके जाने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों, आपका ये गियर बॉक्स के बारे में डर डर पूरा खत्म हो गया। कुछ नहीं है, गियर बॉक्स कुछ भी नहीं है दोस्तों। ये कितना आसानी से बताया मैंने। ऐसा ही दोस्तों, आपको आगे ऐसे वीडियो आएंगे दोस्तों। आपको मैंने पूरा प्रैक्टिकली बताया है, तो मैं आपको पीछे बोर्ड पे पूरा थ्योरी बता दूंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जो दोस्तों कभी भी ध्यान में रखो, जो इंजन के अंदर, ये अपना इंजन है, जो इंजन के अंदर जो शाफ्ट आता है और जो शाफ्ट में क्लच की असेंबली बैठती है, जो क्लच प्लेट जो शाफ्ट में बैठते हैं उसे इनपुट शाफ्ट कहते हैं दोस्तों। इतना ध्यान में रखना है दोस्तों। जो इनपुट का छोटा वाला शाफ्ट आता है, जो छोटा वाला, जो इनपुट का छोटा वाला गियर आता है उसे फर्स्ट गियर कहना है। उसके बाद जो भी बड़ा गियर आएगा उसे सेकंड गियर कहना है। उसके बाद जो भी बड़ा आएगा थर्ड, और जो भी सबसे बड़ा गियर है इसका उसे फोर्थ गियर कहना है दोस्तों। ये हो गया। इसी तरह ये आउटपुट शाफ्ट है जिसमें चेन पॉकेट बैठता है और जो इंजन के बाहर आता है। मान के चलो यहाँ से बाहर है, इंजन के बाहर है, यहाँ से बाहर है और यहाँ चेन पॉकेट बैठता है, उसे आउटपुट शाफ्ट कहना है अपने को। आउटपुट शाफ्ट जिसमें ये चेन पॉकेट बैठते हैं उसे आउटपुट शाफ्ट दोस्तों। इसी प्रकार जो बड़ा वाला गियर है, ये फर्स्ट गियर आएगा, ये सेकंड गियर, ये थर्ड गियर, ये फोर्थ गियर। तो दोस्तों इसी तरह से और एक बड़ा गियर मान के चलो, इसे फिफ्थ नंबर देना है आपको एकदम। ये 6 नंबर हो गए दोस्तों। जो भी बड़ा वाला है वो फर्स्ट है, इधर इनपुट शाफ्ट का छोटा वाला है उसे फर्स्ट गियर कहना है, और जो भी छोटा वाला है उसे 6 नंबर देना है, 5 नंबर देना है। जो भी लास्ट वाला गियर है वो हिसाब से चलो आप। छोटा वाला 6 नंबर, उससे बड़ा आएगा 5 नंबर, उससे बड़ा 4 नंबर, उससे बड़ा 3 नंबर, उससे बड़ा 2 नंबर, उससे बड़ा 1 नंबर। ये हो गया आउटपुट के बारे में। तो दोस्तों आपको किसी चीज़ की परेशानी नहीं है। जो भी बड़ा गियर है वो फर्स्ट गियर है, जो भी छोटा गियर है वो 6 गियर। समझो ये गियर इधर भी बैठता है कोई कौन सी गाड़ी में, ये हीरो होंडा के एक जैसे ही है, पहले सेकंड थर्ड टॉप, तो इसमें कुछ अड़चन नहीं है। अगर कौन से गियर बॉक्स में ये गियर इधर भी आता है तो अपने को समझ में नहीं आता। तो इसी तरह समझना है, जो भी छोटा वाला है वो फोर्थ गियर है। तो एक दोस्तों इधर आते हैं गियर ड्रम, यहाँ पे गियर शाफ्ट की पिन बैठती है, जैसी भी नीचे आती है तो नाल अपने नीचे वर्क होता है। तो इसी प्रकार गियर गिरते हैं दोस्तों। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। एंड तक देखने के लिए दोस्तों आपका शुक्रिया दोस्तों। मैं ऐसे ही वीडियो, चैलेंजिंग वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों। मैं आपको ये वीडियो के माध्यम से मास्टर बनाने वाला हूँ दोस्तों। ये ऐसे जो पॉइंट हो रहे थे ये कोई दिखाता नहीं दोस्तों। चाहे मैं एवरेज कैसे सेट करते, कार्बोरेटर कैसा चलता है, जो भी इंजन के साथ मैं कैसे बात करता हूँ, गाड़ी के साथ मैं को बात कैसे करता हूँ, वो सब दोस्तों ये सिखाने वाला हूँ दोस्तों। मैं गाड़ी के साथ, इंजन के साथ, गियर बॉक्स के साथ, वाइशर के साथ, किसके साथ भी बात करता हूँ दोस्तों। वो आपने देखा रहेगा। वो दोस्तों वो जहाँ पे लगते बैठते फिटिंग होती है, वो बोलते हैं भाई मैं इधर बैठता हूँ, मेरा काम ये है, मेरा ये प्रॉब्लम आ रहा है, वो प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। जितना उनको दिल लगाएंगे वो ऐसा वो आपसे बात करना शुरू करेंगे दोस्तों।
मैं इतना दिल लगा के काम करता हूँ ना दोस्तों, तो मैं ऑटोमेटिकली उनसे बात करना भी सीख गया वो, और मैं बात करता हूँ, लिटरली बात करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों इसके लिए मैं कैसी बात करता हूँ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों सब्सक्राइब करवाना है आपको, और आपके जो भी मैकेनिक भाई है उनको, जो भी आपका ग्रुप है मैकेनिक भाई का, तो उसमें मेरी ये लिंक शेयर करवानी है। ये आपको वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है। अभी ये चैनल मेरा नया है दोस्तों, तो कम से कम 10,000 व्यू और 10,000 सब्सक्राइबर जब हो जाएंगे ना, तो दोस्तों मैं पूरा इंजन की पूरी ABCD मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो ऐसा बनाऊंगा तो आप कौन सा भी, चाहे कौन सा भी इंजन हो, आपने देखा है नहीं देखा है तभी आप जोड़ पाएंगे। ऐसा मैं वीडियो बनाने वाला हूँ डिटेल में। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे अगले वीडियो में।